দূরে তাল বন আকাশে শুনাই মাটির কবিতা কিসে, এ গ্রামর পথ তহি দিগন্তে মিশে। ক্ষেত পরে ক্ষেত কাশ ফুল আউ বেড়ারে জটিলা পাট, পাট পরে বন বন পারি হেলে মামু ঘর গাঁ দিশে। দূরে তাল বন আকাশে শুনাই মাটির কবিতা কিসে। চমৎকার ওড়িয়া সাহিত্যরে গাঁকু নেই, মাকু নেই, মাটিকু নেই, মশাণীকু নেই এবং গাঁর এই যে ধূলিয়া সড়কু নেই কবিতা রচনা করিবারে সিদ্ধহস্ত কবি বিনোদচন্দ্র নায়ক, আধুনিক ওড়িয়া সাহিত্যের জনে যশস্বী কাব্যস্রষ্টা নিশ্চিত ভাবে কুহযাইপারিব, যাহাঙ্কর গ্রামপথ রচনা ওড়িয়াশার এক দেদীপ্যমান দীপশিখা নিশ্চিত ভাবে কুহযাইছি। দূরে তাড়বণ আকাশে শুণায় মাটির কবিতা কিসে, তাড়বণ নিশ্চিত ভাবে এই যে আকাশকু মাটির কবিতা শুণবারে যে অভ্যস্ত তাকে নিজে পরখিছেন নিজ গাঁরু নিজ মাটির কবি বিনোদ নায়ক নিশ্চিত ভাবে। এবং সেই গাঁর ধূলিয়া সড়কটি কেউ দিগন্তকু ভেদি লম্বি যাইছি সুদূর প্রসারি তার কলনা নাহি, সেথিপাইন তো কুহাযাইছি এ গ্রামর পথ তহি দিগন্তে মিশে, দিগর অন্তরে এই গাঁর যে ধূলিয়া সড়ক মিশি যাইছি। এবং আহুরি মধ্যে কবিঙ্ক নয়নপটরে উদ্ভাসিত হয়েছি গাঁর এই ক্ষেত, ক্ষেত পরে ক্ষেত কাশ ফুল আউ বেড়ারে জটিলা পাট, যে কুহযাচ্ছি পাট জমি জোর জমি এবং ক্ষেত পরে ক্ষেত এ সবুজ যে বনানী সবুজ অরণ্যানী এবং সবুজ ক্ষেত সবুজ ফসলকু দেখি কবি আত্মহরা হয়েছেন এবং গাই উঠিছেন পাট পরে বন বন পারি হেলে মামু ঘর গাঁ দিশে। এই পাট বন পরে নিশ্চিত ভাবে তাঙ্ক মামু ঘর গাঁ কবিঙ্ক চেতনার উদ্ভাসিত হয়েছি মাটির কথা, মা মাটির কথা। চমৎকার এই গ্রামপথ কবিতা। এবং পরবর্তী কবিতার কবি আহুরি মধ্যে সুন্দর ভাবে বর্ণনা করেছেন, পথর সে পাখে বুণা হরড় বুট আগরে চারণ পড়িয়া গরুর গোঠ, শিমুড়ি শাখারে বাহু নে কপতি উঠু পোতা উঠু উঠু পুরিলাণি মাণ, এ পাখে কইঁর পোখরী গাধুয়া তুঠ আগরে চারণ পড়িয়া গরুর গোঠ। পথর সে পাখরে যে কুহযাচ্ছি বুণা হরড় এবং বুট এই প্রকার যে ডালি জাতীয় ফসলকু সে নিশ্চিত ভাবে সন্দর্শন করেছেন দেখিছেন। এবং আগরে যে কুহযাচ্ছি গরু চরিবা যে পড়িয়া এবং গরু মানকর গোঠ, বহল অন্ধার ভিতরে গাই মানে গরু মানে হম্বারড়ি দিয়ে যেতবে গ্রাম অভিমুখে আসতে নিশ্চিত ভাবে তার দৃশ্য অবর্ণনীয়। আহরি মধ্যে বেড়ে বেড়ে শিমুড়ি গছর শাখারে শাখারে কপোত বাহুনু উঠে উঠ পোতা উঠ পুরিলাণি মাণ, যাকি ওড়িয়া ভাষার এক প্রচলিত প্রবাদ যে কুহযাচ্ছে নিশ্চিত ভাবে উঠ পোতা উঠ উঠ পুরিলাণি মাণ। এবং পোখরীর সে পাখে যে কুহযাচ্ছে কইঁর গাধুয়া তুঠ, এ নিশ্চিত ভাবে পল্লী জীবনর শোভাকু পল্লী জীবনর চিত্রকু পরি পল্লী জীবনর যে চরিত্রকু অত্যন্ত ভাবে উদ্ভাসিত করুছে তাঙ্কর এই কবিতা মাধ্যমে নিশ্চিত ভাবে কুহযাইপারিব। এবং পরবর্তী পদরে মধ্যে কবি কহুছন্তি, ভুয়া শুণি মাঝে পাদর পাহুড় ইথি মুকুলা বেণীরে পোখাড়ে দেইণ মেথি, নণন্দ তাহার অধিক চতুরি গালরে হলদি মাখে, হলিলা পাণিরে মুহর ছাইকু দেখে, নণন্দ তাহার অধিক চতুরি গালরে হলদি মাখে। চমৎকার কবিতা। গাঁর ভুয়া শুণি নবযৌবনী তরুণী কবিঙ্ক ভাষায় গ্রামর এই কূলবধূ নববধূ যিয়ে তার পাদর পাহুড়কু নিশ্চিত ভাবে পথররে মাজু অছি, আহুরি মধ্যে কুহযাইছি তার মুকুলা কেশরাশি তার মুকুলা বেণীরে মেথি দেই এহাকু নিশ্চিত ভাবে জলস্নাত করুছি এবং এহা অত্যন্ত সুবাসিত হব। আহুরি মধ্যে অত্যন্ত অধীরা তার এই চুলবুলি নণন্দ যে কুহযাচ্ছে অঝট কলিহুড়ি নণন্দ, যিয়ে কি নণন্দ তাহার অধিক চতুরী তার নণন্দ তার যে কুহযাচ্ছে ভাউজ তার এই নব বিবাহিতা স্ত্রী যিকি তার নণন্দ সে অত্যন্ত চতুরী, সে গালরে হলদি মাখি চহলা পাণিরে ঢেউ ঢৌকা পাণিরে নিজের প্রতিবিম্বকু দেখি কিভাবে ভাবে আত্মহরা হয়েছি কবি কলমরে তাহা স্পষ্ট রূপে উকুটি উঠিছি।
एणुक कहुपर कवि विनोद नायक यशस्वी स्रष्टा ग्राम्य जीवन समस्त परिधि को से छुई जाती ग्रामपथ कविता मध्यम ननंद भाउज एवं पोखरी तुठे गाधेबार समस्त दृश्य को कवित अवतारणा कर से यशस्वी हो जाती ओडिया कवित आसतु यार परवर्ती पद को आलोचना करवा पैसा ग आऊ पा कखारूर लता माड़ माड़ आसी टपिला घर मथा सजनार साखु झरी पड़े केते फूल बाड़ देह पुणी अपराजितार छटा पैसा ग आऊ पा कखारूर लता चमत्कार पैसा ग आऊ पाणी कखारु जी कि मो गाँर चाड़िया मथान को मंडित करिथाए जी जो कहुची चाल छपर छण छपर घर भितर पैसाग आउ पाणी कखारु लता माड़ी थाए एवं अत्यंत सुंदर देखा जाए बर्षार रिमझिम शब्द से ही पाणी कखारु पतर उपर पैसागर पतर उपर वर्षा छिटा पड़े अत्यंत दृश्य सृष्टि करिथाए सुंदर एवं पृथ्वीर समस्त सौंदर्य से ठूल हो जाए कवि भाषा आहुरी कहुची यही पोई कखारु लोटा और पाणी कखारु लोटा माड़ी माड़ी आसी टपिला घर मथा सते जमी घर मथान को छुई अन्न के जगह को माड़ी जावाक से इच्छा करुच्छे सामग्रिक भाव पल्ली जीवन चित्र जो पल्लीर नुआणिया चाड़घर ताक निश्चित भाव कबलित करसागर लटा आउ पाणी कखार लटा तार सुंदर आलेख्यठार प्रदान कर खाली से नुहे सजनार शाखार शाखार जो कहुच्छे सजना गच सजना छुई और सजनार पत्र को किभली भाव यह सगर पर व्यवहित करती प्रत्येक ओडिया सजनार शाखु झरी पड़े केते फूल सजना शागर जो कल फूल गुड़िक झरी पड़े एवं चारिपाख गारिमूल गदा हो जाए ताकि सुंदर भाव कवित से रूपायित करेह अपराजिता फूलर जो छोट छोट अपराजिता फूलर छिटा को कवि रचन श्री एवं समृद्धि साधन कर ग्राम्य जीवन को अत्यंत शोभावन करत्यंत सौंदर्यमय कर मो गाँव दृश्य को ओडिशार सबु गाँव दृश्य को यही भाव कविता मध्यम रखिंट कवि विनोद नायक पुनश्च कथे फेरे ग्राम बधू सारी सका स्नान एका धूलीरे आंकी सजल चरण रेखा माँ बोली थे डाक प्राण लोड़े पृथ्वीर सम सहनशीला से असीम करुणावती नयने सतेक जुगर बेदना लेखा से पथे फेरे ग्राम बधू सारी सका स्नान एका ए ग्रामपथ जो धूलिया सड़क लंबी क्यों जुगरु क्यों जुग पर्यंत तहार इत्ता ना कवि सत्ता सेठारे बाल्य जीवन जो स्मृति साउंटी ताहाकु सुंदर भाव रूपायित करी सेही पथरे यही ग्राम पथ जी मो गाँ को आसी मो गाँ रु दूर दिगंत दिग्वय व्यापी लंबी जाइए यही धूलिया रास्ता से ही रास्ता संपर्क कवि बयान करने को जाती ग्राम बधु सारी सका स्नान एका ग्राम्य बधु जी अवगुंठनवती नववधु निश्चित भाव प्रभात पूर्वर जो कहुची निश्चित भाव प्रत्युषरु लोक देखा आगर सीए निश्चित भाव जो गाँ पोखरी स्नान सारी घर को फेरी जाए अत्यंत प्रत्युषरु जो कहुची धूली आंकी सजल चरण रेखा धूली ता सजल चरण रेखा सते जमी सी गाँ पोखरी तुठ घर जाए जो रास्ता को सी अतिक्रम कर चली चली जाऊँगी रास्तार ता पादर जो कहुची समस्त प्रतिच्छबी अंकित होउची कारण ओदा वस्त्र परिहिता यही नववधु जो कहुची ओदा सरसर तार गोड़ू पानी छिटिका पड़ू तले माटी धूली पादर मानचित्र को सुंदर भाव अंकन करत्यंत सुंदर भाव चित्रकल्प मध्यम वर्णना कर ओडिया साहित्यर जो कहुची काव्यकंठ एवं बाणी बरपुत्र विनोद नायक एक चमत्कार सृष्टि एक चमत्कार संभावनामय ग्राम जीवन को अवतारणा कर यशस्वी होती सन्देह ना आहरी कहते ये माँ बोली थे डाक प्राण लोड़े ताकू माँ बोली डाक
प्राण लोड़े कारण से पृथ्वी सह सहनशीला ग्राम्य बधु समस्त अली समस्त अर्दली समस्त जंजाल समस्त कष्ट को सहन कर सतरे से सर्वंश पलटि जा ठीक धरणी राणी परी ठीक पृथ्वी परी सते जमी ता आखिरे शह शह जुगर वेदना लेखा जाइछि ता मनर अकुहा कथा ता आखिर जो कह जाउछि अनेक जुगर वेदना से काहाकु पढ़ई पारुनी किंबा केही पढ़िबाकु एपर्यंत सक्षम हे नाहंती एही नवबधुर आत्मकथा को एहाकु तांका कविता रे रूपायित करिछंती कवि विनोद नायक। पुनर्बार कह जाइछि एपथे ग्रामर तरुण विदेश जाए लेउट पथ को नूतना घरणी आकुले अनाई थाए कि बारता तार आने किए जाने आधार लोभी एकाक ए ग्राम देवती से व्यथा बुझे कि हाए एपथे ग्रामर तरुण विदेश जाए। यही ग्रामर नवविवाहित पुरुष जिकि तार नववधु को छाड़ जीविका निर्वाह करने दूर विदेश को चली जाए ताको जीविका अर्जन करने को हम ताको परिवार प्रतिपोषण करने को हम कारण ओडिशार ग्रामांचल कर्मसंस्थान अत्यंत अभाव हेतु नवविवाहित स्त्री मानक छाड़ गाँवर घर पुरुष मैंने निश्चित भाव दूर जगह को जाती विदेश को जाती जीविका अर्जन यह निश्चित भाव कई दूर विदेश को जाइवा नवविवाहित युवक फेरवा पथ को यही नूतना घरणी नुआ घरणीटी आकुल अनाई थाए केबे तार पराण देवता केबे तार स्वामी केबे निश्चित भाव से फेरिबे से ही पथ को अत्यंत आकुल नयन से चाहि थाए केबे फेरिबे से विदेश रु कारण ओडिशार ललना प्रतिज्ञता प्राणा कारण प्रत्येक ओडियाणी तार पति भितर निजर प्रतिच्छवि को देखि थाए एवं स्वामी बिना जे नारीर गति नाही एवं पति बिना जे नारीर गति नाही एहा हाड़े हाड़े मर्मे मर्मे अनुभव करिछि प्रत्येक ओडियाणी से ओडियाणीर मनर भाषा को अत्यंत चमत्कार भाव परिप्रकाश करिछंती लेउट पथ को नूतना घरणी आकुले अनाई थाए किबारता तारे आणे किबारता तार आणे किए जाने आधार लोभी ए काक तेणु ओडिशार प्राचीन परंपरा अनुजाई काऊ को निश्चित भाव तंडुल जो कहुची चाउल को थोई काऊ को शुभ मनासी करी कहती केबे से फेरिबो एवं काऊ रा रा होई कौन से एक चाउल को खाई दिए जो थे आसबार संभावना थाए आधार लोभी काक चाउल तो खाई दिए किंतु नूतना घरणीर जो कहुची प्रिय पुरुष केबे विदेश रु आसब के न आसब ताहा निश्चित भाव भाग्यर विड़म्बना यही हेतु यह कहुची किंतु मथा पिटीचे से नूतना घरणी ग्राम्य देवती पाखरे गाँवर माँ बुढ़ी हरचंडी जागुलेंग पाखरे संजवती देछि शुभ मनासी मो स्वामी मो पति विदेश रु शीघ्र फेरी आसतु किंतु सतरे से हृदयहीना माँ कौन से कथा बुझे यह अत्यंत चमत्कार भाव वर्णना करिछन्ते तांको ग्रामपथ कवितार कवि विनोद नायक। पथरे ग्रामे प्रवेश हुई बधु भितरी बुकुर ममता मुखर मधु पुओ झुओ नाती नातुणी रे रखी मशाणी ए पथे फेरे आसीबा जनर साखी ए पथ फेरिबा जनर बंधु ए पथरे ग्रामे प्रवेश हुई बधु वास्तविक यही पथरे गाँ भीतर को आसी थाए नवविवाहिता जो कहुची कूलबधु के दूर गाँवर अनुढ़ा रूपसी जो कहुची से निश्चित भाव रूपवती कन्या बहुबेश होई मुंडरे ओढ़ा दे सबारी भितर कई कई कांदी यही बापघर शाशुघर को आसी थाए यही पथर धारे धारे कारण यही कविता को निश्चित भाव ग्रामपथ नामित करा ना यही ग्रामपथरे गाँ भीतर को जो कहुची बहु प्रवेश करिथाए नवविवाहिता बहु यह कहते कवि जिकि वितरण करिथाए केवल ममता स्नेह समस्त स्नेह एवं ममतार बांधि रखा सते जमी तार यह कर्म आउ कर्तव्य मुखर मीठा मीठा कथार जो कह
କୁହାଯାଉଛି ମୁଖର ମଧୁ ତା ମୁହଁର ମିଠା ମିଠା ଭାଷାରେ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ବାନ୍ଧି ରଖେ ପ୍ରିୟ ପରିଜନ ବନ୍ଧୁ ସୁହୃଦ ଜ୍ଞାତି କୁଟୁମ୍ବ ଶାଶୁ ଶ୍ୱଶୁର ନଣନ୍ଦ ଏମାନଙ୍କୁ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଆନନ୍ଦ ଦେବା କେବଳ ହିଁ ତାର କର୍ତ୍ତବ୍ୟ ସିଏ ହିଁ କେବଳ ଜନନୀ ପରି ସର୍ବଂସହା ପରି ସେ କେବଳ ଖଟି ଚାଲିବ ଏବଂ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଆନନ୍ଦ ଦେଉଥିବ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଖୁସି ବାଣ୍ଟୁଥିବ ନିଜେ କେମିତି ଦୁଃଖରେ ରହୁଥିବ ଏଇ କଥା କୁହାଯାଇଛି ଏବଂ ପୁଅ ଝିଅ ନାତି ନାତୁଣୀ ଯେଉଁ କୁହାଯାଉଛି ପୁଅ ଜନ୍ମ କରିବ ଝିଅ ଜନ୍ମ କରିବ ନାତି ନାତୁଣୀ ହେବେ ତାପରେ ତାକୁ ଦିନେ ଫେରିଯିବାକୁ ହେବ ଯେଉଁ ପଥରେ ଦିନେ ସେ କୁଳବଧୂ ସାଜିଏ ଘରକୁ ଆସିଥିଲା ସେହି ପଥରେ ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ଛଅ ଖଣ୍ଡ କାଠର ପୋକଇରେ ହରିନାମ ସତେହେ ଶବ୍ଦ ଉଚ୍ଚାରିତ ହେଉଥିବ ଏବଂ ତା ସାଙ୍ଗରେ ଅନେକ ଆତ୍ମୀୟ ସ୍ୱଜନ ଥିବେ ସେ ମଶାଣୀକୁ ଫେରିଯିବ ମଶାଣୀ ଏପଥେ ଫେରେ କୁହାଯାଇଛି ପୁଅ ଝିଅ ନାତି ନାତୁଣୀରେ ରଖି ମଶାଣୀ ଏପଥେ ଫେରେ ସତରେ ଏଇ ପଥ ଏଇ ଗ୍ରାମ ପଥ ଆସିବା ଜନର ସାକ୍ଷୀ ଆସୁଥିବା ମଣିଷର ସାକ୍ଷୀ ଏବଂ ଫେରୁଥିବା ମଣିଷର ବନ୍ଧୁ କାରଣ ସେଇ ମଶାଣୀ ହୁଡ଼ା ଯେଉଁ ହୁକେ ହୁ ଡାକେ ନୀତି ସଞ୍ଜରେ ବିଲୁଆ ସେଇଠି ତା'ର ଯେଉଁ କୁହାଯାଉଛି ସାମଗ୍ରିକ ଭାବରେ ଚିତାନିଆ ଜଳି ଉଠିବ ଆଉ ଆସିବା ଯିବା ବାଟରେ ତା'ର ଯେଉଁ ଅବଶିଷ୍ଟ ଜୀବନ ଥିଲା ସେଥିରେ ସିଏ କେବଳ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ସେବା କରିଛି ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଆନନ୍ଦ ଦେଇଛି ନିଜେ ଦୀପ ଭଳି ଜଳି ଜଳି ଅନ୍ୟକୁ ଆଲୋକ ବିତରଣ କରିଛି ଏହା ତ ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ଗୋଟେ ଗ୍ରାମ୍ୟବଧୂର କର୍ତ୍ତବ୍ୟ ଆଉ କର୍ମ ଏହାକୁ ଅତ୍ୟନ୍ତ ମାର୍ମିକ ଭାବରେ ରସାଳ ଭାବରେ କରୁଣ ଭାବରେ ବର୍ଣ୍ଣନା କରି ଗ୍ରାମ୍ୟବଧୁ ପ୍ରତି ଅକୁଣ୍ଠ ସମର୍ଥନ ଦେଇଛନ୍ତି କବି ବିନୋଦ ନାୟକ ପୁନଶ୍ଚ କୁହାଯାଇଛି ଜହ୍ନ ଏ ପଥେ ଢାଳ ଇରଜତ ମାୟା କୁମାରୀ ଦଳର ମିଳିତ କଣ୍ଠୁ ସଙ୍ଗୀତ ଉଠେ ଆହା ଧାନ କ୍ଷେତେ ଚଳେ କୃଷକ ତରୁଣ ରାତ୍ରି ଶୟନ ପାଇଁ ପ୍ରାନ୍ତର ଡେଇଁ ଧାଇଁ ଦେଖ ଦେଖ ଭସାଣୀ ମେଘର ଛାୟା ଜହ୍ନ ଏ ପଥେ ଢାଳ ରଜତ ମାୟା ବାସ୍ତବିକ ଏଇ ଗ୍ରାମପଥ ଉପରେ ଜହ୍ନ ତା'ର ସବୁ ଜ୍ୟୋତ୍ସ୍ନାକୁ ନିଗାଡ଼ି ଦେଇଥାଏ ତା'ର ରଜତ ଜ୍ୟୋତ୍ସ୍ନା ଯେଉଁ କୁହାଯାଉଛି ତା'ର ଯେଉଁ କୁହାଯାଉଛି ରୂପା ଫୁଲ ପରି ଯେଉଁ ଚାନ୍ଦ ଉଦିଆ ଚନ୍ଦ୍ରଙ୍କର ଅପୂର୍ବ କିରଣକୁ ଏଇ ପଥ ଧାରେ ଧାରେ ଢାଳିଦିଏ ଏଇ ଜହ୍ନ ଆଉ ଠିକ୍ ସେତିକି ବେଳେ ଯେଉଁ କୁହାଯାଉଛି କୁମାରୀ ଦଳର ମିଳିତ କଣ୍ଠୁ ସଙ୍ଗୀତ ଶୁଭେ ଆହା ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ନଡ଼ିଆ ଗଛର ଛାଇ ଗୋ ଫୁଲ ବଉଳ ବେଣି ଏଇ ନାଦରେ କମ୍ପି ଉଠେ ଗ୍ରାମ୍ୟଭୂମି କୁମାରୀ ଦଳମାନେ ଦଳ ଦଳ ହୋଇ ଗୀତ ଗାଆନ୍ତି ଓଷା କରନ୍ତି ପୁନିୟ ପର୍ବକୁ ପାଳନ କରିଥାନ୍ତି ତ କୁହାଯାଇଛି ତାଙ୍କ କଣ୍ଠରୁ ମିଳିତ ସଙ୍ଗୀତ ଶୁଭେ ଯେଉଁ କୁହାଯାଉଛି କରମଙ୍ଗା ଗଛ ଛାଇ ଗୋ ଫୁଲ ବଉଳ ବେଣି କେବେ ଖୁଦୁରୁ କୁଣି କେବେ ବୁଧେଇ ସୁଧେଇ ଓଷା କେବେ ରଜ ପର୍ବ ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ଓଡ଼ିଶାର ଗ୍ରାମ୍ୟ ଜୀବନକୁ ଏମାନେ ସରସ ସୁନ୍ଦର କରି ଗଢ଼ି ଉଠନ୍ତି ଏହି ଉତ୍କଳର ପର୍ବପର୍ବାଣୀ ଆଉ ଏହି ସମୟରେ ଗାଁର କୁଆଁରୀମାନେ ଗାଁର କୁମାରୀମାନେ ମିଳିତ ହୋଇ ଯେଉଁ ମିଳିତ କଣ୍ଠର ଅତ୍ୟନ୍ତ ସୁସ୍ୱରରେ ଗାନ କରନ୍ତି ତାହା ଅତ୍ୟନ୍ତ ଚମତ୍କାର ତାହା ଅତ୍ୟନ୍ତ ଯେଉଁ କୁହାଯାଉଛି ହୃଦୟକୁ ସ୍ପର୍ଶ କଲା ଭଳି ଏହା ଗ୍ରାମ୍ୟଭୂମିର କଥା ଗ୍ରାମ୍ୟ ଜୀବନର କଥା ଆଉ ଗ୍ରାମ୍ୟପଥ ସେହି ସଜଳ ସ୍ମୃତିକୁ ତା ବକ୍ଷରେ ସାଇତି ରଖିପାରିଛି ଏହା ତ କବିର ଭାବନା କେବଳ ସେତିକି ନୁହେଁ ଧାନ କ୍ଷେତେ ଚଳେ କୃଷକ ତରୁଣ ରାତ୍ରି ଶୟନ ପାଇଁ ଏଇ ଗାଁର ଯେଉଁ କୁହାଯାଉଛି ଅପରିସୀମ ସ୍ୱପ୍ନ ଦେଖୁଥିବା ଗାଁର ଯୁବକଟିଏ ତା'ର ଧାନ କ୍ଷେତକୁ ବାରହା ମଇଁଷି ଏବଂ ଅନ୍ୟାନ୍ୟ ହାତୀପଲମାନଙ୍କ ଠାରୁ ବଞ୍ଚାଇବା ପାଇଁ ମଞ୍ଚା ବାନ୍ଧି ରାତ୍ରି ଶୟନ କରିଥାଏ ଲଣ୍ଠନ ଜାଳି ଗ୍ରାମ କ୍ଷେତର ଧାରେ ଧାରେ ଏବଂ ଯେଉଁ କୁହାଯାଉଛି ଆଉ ଠିକ୍ ସେତିକି ବେଳେ ପ୍ରାନ୍ତର ଡେଇଁ ଧାଏଁ ଦେଖ ଦେଖ ଭସାଣୀ ମେଘର ଛାୟା ସତେ ଯେମିତି ପ୍ରାନ୍ତର ଡେଇଁ ପ୍ରତିଟି ପ୍ରାଙ୍ଗଣକୁ ଡେଇଁ ଡେଇଁ ଭସାଣୀ ମେଘର ଛାଇ ଯେଉଁ କୁହାଯାଉଛି ଶରତକାଳୀନ ଆକାଶର ଧଳା ବାଦଲ ଖଣ୍ଡେ ଖଣ୍ଡେ ଆକାଶରେ କିଏ କେଉଁଠି ଯେଉଁ କୁହାଯାଉଛି କଅଁଳା ବାଛୁରୀ ପରି ଆକାଶରେ ଏ ମୁଣ୍ଡରୁ ସେ ମୁଣ୍ଡକୁ ଡିଆଁ ମାରନ୍ତି ଏହାକୁ ପ୍ରାନ୍ତର ଡେଇଁ ଡେଇଁ ଧାଏଁ ଦେଖ ଦେଖ ଭସାଣୀ ମେଘର ଛାୟା ବୋଲି ଅତ୍ୟନ୍ତ ସୁନ୍ଦର ଭାବରେ ଉପସ୍ଥାପନ କରିଛନ୍ତି କବି ବିନୋଦ ନାୟକ ଧୂଳି ଘର ଛାଡ଼ି ଏ ପଥେ ଚଳଇ ଶାଶୁ ଘର ଗାଁ ଝୁଅ ମାର ପଣତେ ବନ୍ୟାର ଚଇ ହ ମାନି ଆଖି ଲୁହ ବାସ୍ତବିକ ଧୂଳି ଘର ଛାଡ଼ି ଦେଇକି ଏଇ ଗାଁର ଝୁଅ ଶାଶୁ ଘରକୁ ଯାଏ
तार जो कहुच समस्त स्नेह ममता तार बाल्य जीवन अनुभूति तार बाल्य बंधु मान पचर छाड़ी ताकि चली जावाक हुए यह कर्मर कथा अत्यंत हृदय विदार कहे चिंतन जेतिक बेले मार पणते बनार चई अमानिया आखि लुह माटी कांदी उठे तार अलीअली कन्या आज शाशुघर को चली जीव तार अलीअली झियो जी अबुझा जी बुझेनी शाशुघर काम कौन कर्तव्य कौन शाशु शशुर को किभली भाव में संबोधन करने को हम सम्मान देवाक हम एड़े बकटे पिला मुंडरे ओढ़ा दे ताकु जीवाक हम शाशुघर यही कथा भाव भावि शाशुंकर जो गंजना ननंद जो गंजना निश्चित भाव व्यतीव्यस्त कर पकेब ता अलीअली कन्या को यह भावुची यही झीर माँ एवं अत्यंत आतुर सहकार से कांदुची यहाँ वर्णना मार पणते बनार चई अमानिया आखि लुह तेणु आखि लुहरे ब्रत हो तार झील को विदाय दौची ये झील को विदाय बेलर दृश्य अत्यंत मर्मंतुद कवि कलम पुनश्च कपथर स्मृति चेतना लेख से क्यों जनम कथा छाती फाटी जाए क्रंदने तार विधाता किंपाई ए विधान कला कुह धूली घर छाड़ी ए पथे चलई शाशुघर गाँ झुअ यही पथर स्मृति रे यही पथ उपर स्मृति रे मध्य से तार समस्त चेतना को खोदित करी लिखि सारी कारण जो कहा बाल्य जीवन रु किशोरी जीवन पर्यंत सी एठी बढ़ीला एठी हसीला एठी कांदीला एठी खेली ए पथ धारे धारे तार समस्त सजल स्मृति सहायता ही रही बोली यह कई तेणु छाती फाटी जाए क्रंदने तार तार कांदण जो कहुच्छे बुकु फाटी जाए कहीं विधाता ए विधान कला जोठी की अलीअली झीटटीए तार निश्चित भाव तार प्रिय परिजन बंधु सखा सुहृद बापा माँ को छाड़ी क्यों एक अपरिचित राज्य को जीव जो राज्य में ना ताकु कहीं चिन्ही कहीं जाणी एवं से मानकर अकथन अत्याचार भय से ये सीते उठे ये कंपी उठे कहीं विधाता ए विधान कला कवि भाषा ये कविता को आहुरी प्राणमय जीवंत कर गढ़ी उठी से संदेह ना एवं आहुरी कहुई साम प्रांत उलंग शिशु सम ए पथ घुमाए नीलनभे जथा छाय पथ मनोरम श्याम प्रांत जो कह सागुआ क्षेत यही रास्तार कड़े कड़े दुई कड़े जो सागुआ क्षेत सतरे यही सागुआ क्षेत मध्य सते जमी एक लंगला छुआ दिग दिगंत धरी क्यों जुगर अनादि जुग पर्यंत सोई कि एक सोईवा जो कह अबुझा शिशु को लंगला शिशु सहित ए ग्राम पथ को तुलना कर यशस्वी होती ओडिया साहित्य रे कवि विनोद नायक एवं कहुई सतरे नील नभ नील आकाशे सते जमी छायापथ गुड़िक सुंदर देखा जाती ठीक सागुआ क्षेत्र धारा धारे यही गाँवर पथ तासह अत्यंत तुलनीय आहरी कहुई ग्राम झरणा लंघिए पथ सरग सीमा को धाए सन्यासी से कि बितरी करुणा धन नीलन भे जथा छाया पथ मनोरम एक सुंदर काव्यिक उत्तरण सृष्टि करिछन्ति कवि विनोद नायक कहुई ग्राम झरणा को लंघि जाइछि एही गाँ पथ एही ग्राम पथ ग्रामर झरणा जे पहाड़ी कन्या जे कुलुकुलु नादरे दिगंत चमकाई बही जाए तार कौन से प्रकार क्षोभ ना बाधा ना प्रतबंधक ना झरवा ही केवल तार धर्म से कुलुकुलु नादरे गीत गाए यही पहाड़ी कन्या झरणा एवं जे स्वर्गर सीमा को लंघि जाए सते जमी से चली जाऊ फेरब ना आउ ए ग्राम पथ आउ सन्यासी परी सन्यासी जमी समस्त करुणा धन को समग्र जगत को वितरण करदे से हिमालय को प्रस्थान करती सत्ते जमी यही ग्राम पथ तार समस्त दान तार समस्त अनुभूति तार समस्त संचित पदार्थ को अकातरे दान करश्चित भाव चली जाए ठीक सन्यासी परी जमी समस्त स्नेह समस्त ममता समस्त ज्ञान यह बंटन कर सन्यासी चली जाए क्यों दूर दिग्विजय आड़े सुंदर वर्णना एवं यहाँ शेष पद ग्राम चेतना को अत्यंत रसायणित करी जहाँ कहुला बंदना तते कर ग्राम पथ
ବାଳକ ବେଳର ହେ ମୋର ପ୍ରିୟ ସାଥୀ ଅୟୁତ ଦଣ୍ଡବତ ତୋତେ ଅୟୁତ ଦଣ୍ଡବତ ତରୁଣ ଦିନର କେଳି କୁଞ୍ଜତ ତନୁ କର୍ପୁର ରେଣୁ ତୋର ବେଣୁ ବନ ବିତାନେ ମୁଁ ଆଜି କ୍ଳାନ୍ତ ଦିବସ ଯାପନରେ ଉପଗତ ବନ୍ଦନା ତତେ କରଇରେ ଗ୍ରାମ ପଥ। धन्यवाद।